मेरे शुभचिंतक, मेरे रोगी, मेरे वीडियो देखने वाले, मेरे यूट्यूब को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर, बेल की घंटी बजाने वाले तमाम मेरे शुभचिंतकों को डॉक्टर बीके लाल की तरफ से नमस्कार। प्राचार्य मां सहोदरी योगा एवं प्राकृतिक चिकित्सा कॉलेज, गायघाट, पटना 7। आप मुझसे अपने पुराने रोग, असाध्य रोग, जीर्ण रोग, जिस रोग में आप इलाज कराते कराते थक हार चुके हो, परेशान हो चुके हो और लगता हो कि अब हमको मरना है, या फिर एलोपैथिक दवा खाते खाते आप थक हार चुके हो, लगता हो कि भाई ये दवा से छुटकारा पाना है, और विदाउट मेडिसिन, बिना कोई दवा लिए 100 साल की उम्र में प्राप्त करूं, तो आप निसंदेह मुझसे परामर्श ले सकते हैं निःशुल्क, मॉर्निंग एंड इवनिंग। मेरा व्हाट्सएप एंड कॉन्टैक्ट नंबर है 9431426043 एंड यूट्यूब एंड कॉन्टैक्ट नंबर है 9835809153। आज मैं आपको एक यूनिक पदार्थ के बारे में बात करूंगा जो है फॉरएवर लिविंग का हनी। फॉरएवर लिविंग का नाम सुनने के बाद आता है कि भाई बहुत महंगी दवा है। वाकई में इनकी दवाएं बहुत महंगी हैं, लेकिन क्वालिटी उत्तम है। क्वालिटी में कोई कंप्रोमाइज नहीं है। वैसे भी जो दवाएं अमेरिका से बनकर आती हैं वो हिंदुस्तानी कंपोजिशन के अलावा थोड़ा स्ट्रॉन्ग कंपोजिशन वहाँ लेटेस्ट रिसर्च करके आता है, इसके लेकर होता है। इसका एक बोतल 250 ग्राम का 850-900 का पड़ता है, लेकिन एक बीमारी में गजब का काम वो करता है, और वो बीमारी है बच्चों को बार बार सर्दी, खांसी, निमोनिया का होना। इसमें आप फॉरएवर लिविंग हनी का चमत्कार देख सकते हैं। कार्य में नहीं कहूंगा, चमत्कार। आप उस प्रकार के बच्चे जो बराबर सर्दी, खांसी, बुखार, निमोनिया से ग्रसित, दम फूलने से ग्रसित होता है। अब इसका ये मतलब नहीं है कि बच्चे हैं तो जुआ नहीं लेंगे और वृद्ध नहीं लेंगे, क्योंकि मानव के लिए जो भी दवाएं हैं डोज अलग अलग है, लेकिन दवा सेम है। तो इन प्रकार के जो रोगियों डॉक्टर के यहाँ दौड़ते दौड़ते थक हार करके अगर बैठ चुके हुए हैं, तो उनके लिए मेरा परामर्श है कि आप फॉरएवर लिविंग का हनी परचेज करें, और इसके साथ जो साल भर से कम के बच्चे हैं वो बैद्यनाथ कंपनी का रस पिपड़ी ले लें, और आधा टेबलेट रस पिपड़ी को मध में मिला करके, उसी मध में 1 चम्मच मध में मिला करके सुबह शाम ले, और इन बीमारियों को भूल जाए। और जो 1 साल से ऊपर के बच्चे, युवा एवं वयस्क हैं, वो कागज कलम ले लें और दवा लिखना शुरू करें। उसके लिए गोल मिर्च, पीपल, दालचीनी, लौंग, इलायची बराबर मात्रा में, मिश्री, अगर डायबिटीज में नहीं हो तो ध्यान रहे। मिश्री का जब भी जिक्र आता है तो वो मिश्री आपको डालना है जो मिश्री ढेला वाला होता है। कटिंग मिश्री नहीं लेंगे आप, जिसमें धागा लगा होता है। वो शुद्ध नेचुरल है, वो केमिकल नहीं है। बाकी सारा मिश्री केमिकल है। ये समान मात्रा में बना ले, और जो साल भर से ऊपर का बच्चे हैं वो 1/4 चम्मच, 5 साल से ऊपर के बच्चे आधा चम्मच, और वयस्क जो है 1/4 चम्मच, वृद्ध 1 चम्मच, 2 बार उसी मध में मिला करके ले। और दिन आप चमत्कार देखें, क्या चमत्कार है इस आयुर्वेदिक नुस्खा का और फॉरएवर लिविंग के हनी का, मधु का। आप भूल जाएंगे कि आप लंग्स इन्फेक्शन के रोगी हैं। कभी आपको सर्दी, खांसी, बुखार हुआ, कभी आपको दम फूला, कभी आपको खांसी हुआ, इसको आप त्याग देंगे। और मैं चाहूंगा कि आप अपने लंग्स इन्फेक्शन से संबंधित, बच्चे के सर्दी, खांसी, बुखार, निमोनिया से संबंधित समस्या को आज के बाद भूल जाए। मुझसे परामर्श या सलाह के लिए किसी भी समय मॉर्निंग में, इवनिंग में आप संपर्क कर सकते हैं।
निःशुल्क मैं परामर्श दूंगा आपको, और आप लंग्स इन्फेक्शन को बाय बाय गुड बाय बोले। जय हिंद, जय भारत।